वेलकम बैक गाइस। आगे बाटा भाई अलॉय चेंज कराने आए हैं। अवेस वाले अलॉय डलवा रहे हैं। हमारे अलॉय ये थे और हमने ये सेल कर दिए क्योंकि हमें ये अच्छे ना लग रहे, मतलब हमें जब भी रखने ना है तो ये दे दिए भाई ने ही। और इसमें डलवा देंगे मर्सिडीज़ के। और भाई वो खड़ी अपनी इसमें डलवा रहे हैं एस वाले। हमारे अभी निकलने वाले हैं भाई, इसका काम चालू हो गया है। इसमें एस वाले डलवाएंगे। टायर इसमें यही रखेंगे भाई, ये वाला और ये वाला अगला। और भैया अभी फिर भी काम नहीं हुआ। छोड़ दिया। अभी देख रहे हैं जो डबल नाल पर चल रहे हैं, अभी दिखाते हैं आपको। भाई लिया है नहीं है वो 400 लेके चला गया तू। डबल मुंह वाला है। ठीक है। अरे ये वाला ना, डबल वाला ले लिए पजेरो के लिए भाई। पजेरो के अभी लगवाते भाई, उनके टायर वायर उतरवा रहे हैं। और ले लिए ये भाई की दुकान है भाटिया, यहाँ पे पहले डलवाए भाई। और टायर उतर गए भाई इसमें से। और अलॉय अभी आ रहे हैं, ये अंकल की दुकान है। टायर उतर गए, अलॉय वो आ गए। क्या होगा अलॉय भाई, अलॉय चेक करो। ठीक है भाई, सॉरी ये भाई अलॉयज अपने सही लग रहे हैं, चमक रहे हैं। तगड़े लग रहा है भाई, बिल्कुल गंदे है जाएंगे करके तो भाई मशीन पे चलाओगे ना, मशीन पे ना चलाओ। ये भाई दो बाइक्स इनका अलॉय भाई खुल गए हैं, बेरिंग वगैरह सेट होंगे अब। और बोगली वोगली जो भी है इनकी निकाल के इनमें सेट करेंगे। ये भाई कर रहे हैं, निकलवा दिए हैं भाई। अब इनमें बेरिंग वगैरह भाई निकल गए हैं, बेरिंग वेरिंग और जो भी हुआ है निकल गए भाई। थोड़ी आराम से करियो, दोनों में काम चल रहा भाई। क्या हो गया भाई, लग गए भाई बेरिंग वगैरह सारा कुछ। ये निकल गए हैं हट के और खुल गए भाई। और दूसरी में भी खोल दिए हैं और अब चेंज होंगे टायर। तो भाई यहाँ पर अलॉय हो चुके हैं। फिर अपना भाई विकास, ये रहे अपने मर्सिडीज वाले अलॉय और अपने एस वाले। अब बस इनमें टायर चढ़ने हैं, वो खड़ी अपनी बाइक्स, इनको लेके पैसे चल रहे हैं। टायर फिट हो रहे हैं भाई, इसमें 120 होगा ये वाला। ले भाई नलकी ले तो जल्दी ले पर भाई नल के फिट हो रहे हैं, नई नल की डर दी है। डल गए भाई टायर दोनों में, दोनों का धुआंधार काम चल रहा है भाई। बिल्कुल टायर डल गए हैं भाई, बस फिटमेंट होने वाली है भाई। देख लियो थोड़ी स्क्रैच वगैरह ना पड़े दोस्त। यहाँ में तो कैसे चढ़ा लो तुम। ओके भाई फिट, बस हवा ववा भरनी है। भाई हवा वगैरह सारा कुछ डलेगा और बस फिटमेंट के फिट हो गए हैं। और अगला और होने वाला भाई, बस अगला वो पड़ा वाला फिट हो रहा भाई। और उसके बाद देखते हैं भाई, ये रबड़ सी रहेगी पहले। और भाई अभी फिट कर रहा है भाई रबड़ फिट। अब बस ये भाई दोनों फिट हो गए हैं, ये वाला फिट हो गया। हो गया भाई फिट। देखो भाई कैसी लग रही है, होगी रेडी। अब चल रहे हैं घर जाके आपको लुक दिखाएंगे। तो भाई उस दिन शाम हो गई और आपको लुक भी चेक ना करवा पाए। तो देखो भाई
चेक करो भाई। पहले इसमें मर्सिडीज़ है, मर्सिडीज़ तो यार मन से भर गो, क्योंकि भाई मैंने पहले कई बार यूज़ कर लिए। फिर उस टाइम भाई ये ऐसे वाले मिल ना रहे थे, तो मैंने ये मर्सिडीज़ डलवा दिए। और लुक चेक करो।